हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जिंगल बेल्स। सर्दी के मौसम में बच्चों को खांसी जुकाम होना बहुत ही कॉमन है और पूरी सर्दियां बच्चों को खांसी जुकाम बना ही रहता है। ऐसे में बार बार उनको एलोपैथिक दवाइयां देने से उनकी सेहत पर बुरा असर पड़ता है और बार बार दवाइयां देने से उनका इम्यून सिस्टम भी वीक होता है और उनको मेडिसिन की हैबिट बन जाती है। और एक बार अगर मेडिसिन की हैबिट बन जाए तो धीरे धीरे उसका जो असर है वो कम होने लगता है और बच्चों को जो मेडिसिन रेगुलरली आराम देती है वो भी आराम देना बंद कर देती है। वैसे भी बच्चों को बार बार मेडिसिन देना उनकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। ऐसे में हम बहुत सारी होम रेमेडीज इस्तेमाल करते हैं जो कि बच्चों को सर्दी खांसी से बहुत ही जल्दी आराम देती हैं। मैंने कुछ होम रेमेडीज अपने चैनल पर अपलोड की हैं। आप बच्चों की सर्दी खांसी को दूर करने के लिए उन रेमेडीज को इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और ये बहुत ही जल्दी बच्चे को आराम देती है। आप उन रेमेडीज को भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके साथ साथ आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट शेयर कर रही हूँ जो कि खास करके छोटे बच्चों के लिए है। आप इसे न्यू बॉर्न बेबी से लेकर के कितने भी साल के बच्चे को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये विक्स का बेबी रब है कि आप बच्चों की सर्दी खांसी से उनको बचाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खास करके बच्चों के लिए बनाया गया है और ये बच्चों को सर्दी खांसी में बहुत ही आराम देता है। आप इसको बच्चे को 3 मंथ्स के बाद यूज कर सकते हैं। अबव 3 मंथ्स बेबीज के लिए ये बहुत ही बेस्ट प्रोडक्ट है। जो नॉर्मली हम विक्स वेपोरब यूज करते हैं बच्चों के लिए वो थोड़ी सी हार्ड होती है और बच्चों को थोड़ी जलन करती है और उसकी स्मेल भी बहुत तेज होती है जिससे बच्चे को डिस्कम्फर्ट हो सकता है। लेकिन ये जो बेबी रब है ये बहुत ही माइल्ड है और स्पेशली बच्चों के लिए बनाया गया है। इसमें बहुत ही नेचुरल इंग्रेडिएंट यूज किए गए हैं जैसे एलोवेरा जेल, कोकोनट ऑयल, जो कि बहुत ही माइल्ड होते हैं और बच्चे की स्किन को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाते। मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। इस तरह से ये आपको बॉटल मिलेगी और इसकी फ्रेग्रेंस बहुत ही ज़्यादा लाइट है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है और लगाने में ही ये बेहद स्मूथ है। बच्चे की स्किन में इजीली एब्जॉर्ब हो जाता है और यकीन मानिए एक बार के इस्तेमाल से ही आपको बच्चे की खांसी में बहुत ही ज़्यादा फर्क नज़र आएगा। मैंने रिसेंटली अपनी बिटिया पर ये इस्तेमाल किया है। मेरी 5 साल की बिटिया है और उसको बहुत 3-4 दिन से सर्दी खांसी से वो बहुत ही ज़्यादा परेशान थी और किसी ने मुझे बताया कि इस बेबी रब का इस्तेमाल करने से बच्चे की सर्दी खांसी बहुत ही जल्दी दूर हो जाती है। तो मैंने अपनी बिटिया के लिए खरीदा था और 1 से 2 बार के इस्तेमाल से आप यकीन मानेंगे उसकी खांसी बिल्कुल खत्म हो गई और उसको खांसी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा आराम आया है और इसकी फ्रेग्रेंस भी उसको बहुत ही अच्छी लगी। और सबसे अच्छी बात है कि ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। 25 ml की बॉटल आपको 85 रुपीज में इजीली किसी भी मेडिकल शॉप से मिल जाएगी। बस आपको करना इतना है कि बहुत ही लाइट हैंड से आपको बच्चे की छाती और बैक पर इसकी मसाज करनी है। इसके साथ साथ आप उसके नेक पर भी मसाज करिए और थोड़ा सा उसके नोज के दोनों तरफ आप अच्छे से मसाज करिए और इसके अलावा आप उसके पैरों के तलवों पर इससे ज़रूर मसाज करें। इससे बहुत ही जल्दी आराम आता है और मसाज करने के बाद आप उसको सॉक्स पहना दें, बच्चे को गर्म रखें और रात को सोने से पहले आप इसको मसाज करें और सुबह तक बच्चे को बहुत ही जल्दी आराम आ जाएगा। उसके बाद बच्चे को आपको सुबह नहलाना हो तो आप उसको गर्म पानी से नहला सकते हैं। ये बहुत ही लाइट प्रोडक्ट है, बच्चे को इससे कोई भी इरिटेशन नहीं होती है, उसको बहुत ही अच्छा लगता है और आप फील करेंगे कि मसाज के दौरान ही उसको इससे काफ़ी कंफर्ट मिलेगा। और जैसे रेगुलर विक्स से बच्चे को लगाने पर इरिटेशन या जलन सी महसूस होती है, इसको लगाने पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। बहुत ही माइल्ड है, पूरी तरह से बच्चे की स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती है और उसको बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करती। बट ध्यान रखिए कि नोज के दोनों तरफ ही आपको मसाज करना है, नोज के नीचे आपको ये नहीं लगाना है क्योंकि बच्चे इसे मुंह में ले सकते हैं और बच्चे के लिए हार्मफुल हो सकता है। तो ध्यान रखिए कि नोज के दोनों तरफ मसाज करते वक्त आप इसको बहुत ही कम क्वांटिटी में लें और बहुत ही लाइटली दोनों तरफ मसाज करें। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, मैंने अपनी बेबी पर इस्तेमाल करा है और मुझे लगा कि मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो बहुत हेल्पफुल लगी होगी और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।